इस कॉकटेल के बच्चे के पर इसके पेरेंट्स ने नोच दिए हैं। इसे प्लकिंग कहते हैं, जिसका मतलब इस बच्चे की बॉडी पे जो नए पर निकल रहे थे वो इसके पेरेंट्स ने अपनी चोट से कुतर दिए। इसके पेरेंट्स के ये करने के बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, पर अब हम इस बच्चे को ट्रीटमेंट देंगे। और इसके साथ ही पुरानी वीडियो में हमने जिस ग्रीन पिजन के बच्चे को रेस्क्यू किया था, हम उसे भी सेम ट्रीटमेंट देंगे ताकि इन दोनों के फेदर्स काफी अच्छे से ग्रो कर सकें। मैं इन बच्चों की बॉडी पे मेडिसिन और एलोवेरा जेल लगा रहा हूँ और इस ग्रीन पिजन के बच्चे को पपीता खिला रहा हूँ। और ये देखिए, लिली और मैंगो को भी पपीता खाना है, तो मैंने इन दोनों को इनकी एक एक पपीता की स्लाइस दे दी। वैसे जब ये पिजन आया था तो इसके पैर में चोट लगी हुई थी और डॉक्टर ने इसको कुछ मेडिसिन देने के लिए बोला था, पर अब उस बात को 1 हफ्ता होने वाला है और अब मैं चला इसको डॉक्टर को दिखाने। मिलते हैं आप लोग से अगली वीडियो में। बाय।